मैं पूरा दिन सोफे पे पड़ा रहता हूँ बस, अच्छा, हाथ में टीवी का रिमोट, जो भी मूवी आ रही है 3-4 चैनल पे सब बैठ के देखते हैं। मेरा चैनल नहीं देखते हैं। आपका चैनल कैसे नहीं देखेंगे, वो तो फोन में आता है ना, टीवी पे थोड़ी, टीवी पे तो एंटरटेनमेंट है, मूवी देखते हैं हम, पूरा दिन बैठ के वो देखते हैं। ये ऐसे टाइम किस तरह की मूवी पसंद है आपको? कॉमेडी मूवीज देखता हूँ। और कोई और रोमांटिक या ना नहीं, ये दोनों रोमांटिक मूवीज देखने का जरूरत ही नहीं है, अभी बीवी है घर पे तो अपने आप ही वो मूवी हम खुद ही देख लेते हैं मिलके।